वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। माई नेम इज़ जसदीप कौर, आई एम अ करियर काउंसलर, वेलबींग कोच एंड अ पब्लिक स्पीकर। टूडेज मॉर्निंग हुक्मनामा फ्रॉम श्री दरबार साहिब अमृतसर इज बाय श्री गुरु तेग बहादुर जी इन राग सोरठ अंग 632 ऑफ श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी। लेट्स रीड इट, अंडरस्टैंड सो दैट वी कैन इम्प्लीमेंट इन आवर डे टू डे लाइफ। सतनाम श्री वाहेगुरु साहिब जी। सोरठ महल्ला नौवा। मन रे रब की शरण बिचारो, जह सिमरत गनकासी उधरी, ताको जस उर तारो रहाओ। अटल पयो त्रुजा के सिमरन, अर निरपय पद पाया, दुख हरता एह बिद को स्वामी, तै काहे बिसराया। विच मीन्स, ओ माई माइंड, कॉन्टेम्पलेट टू सी गॉड्स प्रोटेक्टिव सेंचुरी। Cherish glories of that God whose naam contemplation saved even Ganika Kautuzen. Meditating on him in remembrance through Bhagat became immortal with state of fearlessness. Mind, why have you forgotten that Lord Master, God who removes suffering like this? Now let's relate this with our day-to-day life so that we can implement it today. Today's Hukamnama. The crux of this is to instill within us faith, love, surrender to Almighty and then take the action. All about karmas. So, history vichon badiya achhiya examples liyan gayi hain. The courtesan, Ganika di example, jisnu sinner bolya janda si. I mean, she was very rich. She was leading a very luxurious life. But somewhere she didn't know who she was. उसदे घर एक महापुरख आए, उन्होंने रेस्ट करने की जगह चाहिए सी। बाय चांस गनिका का ही घर सी, तो उत्थे उन्होंने रिलैक्स करने वास्ते उसने कहा कि आई वॉन्ट टू रिलैक्स हियर। गनिका ने उन्होंने दी बड़ी सेवा की। ही अंडरस्टूड वॉट गनिका वॉज गोइंग थ्रू। उन्होंने उसनु एक तोता गिफ्ट किया और उसने कहा इसनु रोज राम राम दी चैंटिंग तू सिखाएंगी सवेरे स्नान करके। Ganika did that and in that chanting she got transformed. Similarly, beautiful example of Dhruv Bhagat, a 5-year-old child who ultimately became so fearless. Apni mother nu puchta hai ki are you maid or you are a queen, because he was tortured by his stepmother. Then his mother told him the importance of meditation, the importance of surrendering to the Almighty. और छोटे जे बच्चे ने मेडिटेशन शुरू कर दिती, रब दा नाम जपना शुरू कर देता and ultimately he attained the ब्रह्म ज्ञान। And fruit was that his father went to him and offered him the kingdom. So these are some examples from the history. हुन इस विच fear दी गल कीती हुई है। See, there are two kinds of fears, authentic fears and inauthentic fear. Authentic fear hunda hai ki tusi agg vich chhalang nahi lagaoge, pata hai ki jal jaoge. Asi upron thalle chhalang nahi lagawange, pata hai ki chot aa jayegi ya khatam ho jawange. These are authentic fears jehde samne nazar aa rahe ne. We know the implication of that, but what are inauthentic fears? कि असी कुछ करना चाहते हैं जिंदगी विच पर एक्शन नहीं लेंदे उससे, बिकॉज वी हैव अ फीयर ऑफ फेलियर, वी हैव अ फीयर ऑफ रिजेक्शन, कि जे किसी को सपोर्ट मंगांगे और रिजेक्ट कर देगा तो फिर की हो जाएगा। सो दैट इज़ अ फीयर ऑफ रिजेक्शन। असी ये भूल जाते हैं कि लोग सानू रिजेक्ट नहीं करते, जो असी उन्होंने प्रपोज करते हैं जा फिर जो असी उन्होंने तो डिमांड करते हैं उस चीज़ को रिजेक्ट करते हैं। इस करके फीयर की जरूरत ही नहीं है। Fear of failure, fear of rejection, then self-doubts we have. These are all inauthentic fears. Jee aise inauthentic fears nu side pe rakh ke apne aap nu janiye, then we can always take the action. Then is hukamname we specify kita hai importance of good company, importance of holy company. Achhe insana di company naal kive life transform ho jandi hai. How we become emotionally stable,
हाउ वी गेट बैलेंस इन आवर लाइफ एंड जदों असी इमोशनली स्टेबल हो जाने हैं असी उन्हां तो सिक्ख्या लैंदे हैं वी आर एबल टू टेक द राइट एक्शन दैट मीन्स राइट कर्मा एंड दैन वी गेट द राइट रिजल्ट वी गेट द सक्सेस एंड हैप्पीनेस इन आवर लाइफ. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि असी अपनी कंपनी वाल भी ध्यान देइए. Now there are two kinds of people, thermometer and thermostat. Thermometer temperature दसदा है, thermostat regulate करता है. So कुछ होंगे ने जड़ी thermometer की तरह problem विच ही उधर जाते हैं पर हुण उसका solution तो लभना जरूरी है ना, उसको regulate तो करना जरूरी है ना. So be a thermostat. एक मैंने story याद आ रही है, दो grocery shops होंदियां ने नाल नाल, सेम शॉप सेम चावल दोवों विच विकते ने, सेम बासमती राइस विद द सेम प्राइस, पर एक दे बड़े विकते ने, दूसरे कोल कोई गाहक आंदा ही नहीं. हुण जिस दे कोल नहीं आंदा उसका बेटा बड़ा सियाना होंदा, अपने बेटे नूं पुछदा है चक्कर की है, उहदे कोल बड़े सारे लोग आंदे ने मेरे कोल कोई आंदा ही नहीं. वह कहिंदा है लैट मी ऑबजर्व, वह ऑबजर्व करदा है दो तीन दिन, फिर वह कहिंदा यू नो वॉट यू आर डूइंग, वह की कर रहा है, वह खाली लिफाफा तकड़ी ते रख रहा है ते चावल उहदे विच पा रहा है ते फिर एक किलो बैलेंस करके दे रहा है. वॉट यू आर डूइंग, तुसी चावल पहले लिफाफे विच पा लैंदे हो ते उस तो बाद जड़ा इम्बैलेंस होंदे हो फिर चावल उस तो निकालने शुरू कर देंदे हो. नाउ लोगों की जिहड़ी साइकोलॉजी वह कहिंदी है कि वह तो गिवर है, वह तो सानू दे रहा है, पर तुसी तो उहदे विचों निकाल रहे हो. सो इमीडिएटली दैट यंग बॉय गेव हिम द सोल्यूशन. So let's be thermostat, not the thermometer. So beautiful examples of courage kive inculcate kariye, inauthentic fears se kive present hoiye, then fearlessness, importance of good company. So aaj inna cheezan te introspect karo, where you are so fearful, where you are fearful, koi inauthentic fears bahut sare ne tuhade andar. So, उन्हां नूं देखो एंड चैक योर कंपनी. सो अज ते हुक्मनामे नूं अपनी लाइफ विच इंप्लीमेंट करो एंड दैन लैट मी नो वॉट डिड यू एक्सपीरियंस. टेक केयर, बी बैलेंस्ड, बी हैप्पी. वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह. वाहेगुरू.